इधर जाते हैं, इस साइड जाते हैं, ये जाते हैं, इस साइड जाते हैं। ये ना छोड़ने का बेटा। खुल जाएगा, खुल जाएगा। रिलैक्स, रिलैक्स। कैसे? ठीक। और क्या छोड़ दे? बात है ना। ठीक है, ठीक है। ये दोनों लियो। पूरे हड्डी। काटी कोई चाहिए। बाकी सांस लेंगे। गहरी सांस लें। पीला छोड़िए। आगे गहरी सांस लीजिए। पीला छोड़िए। छोड़ दीजिए। फिर से ढीला छोड़िए। ढीला छोड़ो। ढीला छोड़ना है। ढीला छोड़ दो और नीचे आओ। तो नीचे जाओ। ठीक है, उठो। ठीक है, अभी कैसा लग रहा है? ठीक है, पीछे आइए। देखो नेक मूवमेंट करते हुए कहीं पे पेन हो रहा है तो इस साइड तो दिक्कत है। राइट में दिक्कत नहीं, हाथ दोनों ऊपर करो। इसमें कोई दिक्कत है आपको? नहीं। ठीक है, पहले से ठीक हो।